हेलो गाइस। आज मेरे पास एक स्टेबलाइजर आया है जो कि 90 वोल्टेज से है। ये स्टेबलाइजर ये चालू नहीं हो रहा था। दोस्तों मैंने ये खोला, मैं देखा तो रिले ख़राब था। रिले में बदल दिया, लेकिन ये 2 रिले में 3 स्टेप है। ये 90 से काम नहीं कर रहा है, 110 वोल्टेज से 3 स्टेप काम करता है। और अच्छा स्टेबलाइजर है, कंपनी का है ये देखिए। इसके पीछे से बता देता हूँ। ये देखिए 0.5 किलोवाट एम्पियर 90 वोल्टेज से। दोस्तों ये मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि मैं और आगे वीडियो बनाऊं तो आप लोगों के तक पहुंच सके। थैंक यू।